पूजा करने से, यज्ञ करने से कहां किस फल की प्राप्ति होगी? ध्यान से सुनो। आप घर में अगर कोई पूजन करेंगे तो थोड़ा सा फल मिलेगा, थोड़ा सा पुण्य मिलेगा, सम फल की प्राप्ति होती है घर में, सम फल की प्राप्ति। और अगर घर से अधिक कहां मिलेगा फल? गौशाला में। घर से भी अधिक महिमा पुण्य करने की गौशाला में है भैया। गौशाला की बड़ी भारी महिमा है पुराणों में। गौशाला का स्थान घर से भी 10 गुना ज्यादा फल देने वाला होता है। 10 गुना अधिक फल की प्राप्ति आपको गौशाला में जाकर पुण्य करने से होगी। पर कहा महाराज, घर की अपेक्षा गौशाला, गौशाला की अपेक्षा जलाशय, किसी नदी के तट पर जाकर करो, जलाशय में करो। और बोले महाराज जलाशय की अपेक्षा और ज्यादा बील के वृक्ष के नीचे, जलाशय से भी अधिक जप तप दान यज्ञ करने की महिमा कहां है? बोले बील के वृक्ष के नीचे और तुलसी के बट के नीचे, जहां तुलसी की सानिध्य हो। बोले महाराज इससे भी अधिक? बोले इससे भी अधिक महिमा है देवालय में, जहां देवता बैठे हुए हैं। और उससे अधिक तीर्थ की भूमि पर जाकर, किसी तीर्थ में जाओ, वृंदावन, हरिद्वार, काशी, कांची, मधुपुरी, वहां जाकर दान करो। और तीर्थ से अधिक बोले नदी का तट, नदी के तट से अधिक तीर्थ की नदी, और तीर्थ की नदी से भी अधिक सप्त गंगा। 7 गंगा है हमारे यहां, 7 गंगा है। इन 7 गंगाओं के तट पर जाकर जो भी दान यज्ञ जप तप साधन करते हैं, भगवान कहते हैं वो अधिक पुण्य को देने वाले। कौन कौन? गंगा, गोदावरी, कावेरी, ताम्रवर्णी, सिंधु, सरयू और नर्मदा। ये 7 नदियां महापुण्य को देने वाली हैं। भगवान व्यास कहते हैं जो इन 7 नदियों के तट पर जाकर पुण्य करता है उसको महाभोग की प्राप्ति होती है। गंगा गोदावरी चैवा कावेरी ताम्रपर्णिका सिंधुश्च सरयूरेवा सप्त गंगा प्रकीर्तिता। महाराज ये 7 गंगाएं हैं, जो इन 7 गंगाओं के तट पर जाकर देव पूजा करते हैं उनको महापुण्य मिलता है। कहा महाराज इनसे भी बढ़कर कोई और है? उन्होंने कहा हाँ है। क्या? समुद्र का तट। इसलिए राम जी समुद्र के तट पर जाकर रामेश्वर की प्रतिष्ठा कर रहे हैं, और रामेश्वर के समुद्र के तट पर रामेश्वर की पूजा करके शिव पूजन कर रहे हैं। सबसे महिमा अधिक है समुद्र तट पर। महाराज समुद्र तट के अतिरिक्त बोले समुद्र से भी अधिक महिमा है पर्वतों के ऊपर जाकर। जो पर्वत के शिखर पर जाकर शिव की पूजा करते हैं उनसे भगवान शिव सर्वाधिक प्रिय हो जाते हैं। इसलिए शंकर जी जहां उत्तराखंड में बैठे हैं, पर्वत हिमालय राज के ऊपर केदारनाथ महादेव के रूप में विराजमान। बोले जो यहां आकर मेरी पूजा करते हैं उनको सारे फलों की प्राप्ति। पर कहा भगवान इन सब के बाद और फल कहां मिलता है? तो व्यास जी कहते हैं भैया सबसे बढ़िया फल वहां मिलेगा। बोले कहां? बोले जहां तुम्हारा मन लग जाए। जहां मन लग जाए वही सारा फल अपने आप मिल जाएगा। इसलिए नाथ मन को लगाओ, मन एव मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयो।